काफ़ी मुश्किल होती है दोस्तों। देखो ये ऐसी जगहों पे जाना पड़ रहा है दोस्तों। देखिए कीचड़ में पानी का लेवल कम हो रहा है, इसलिए किनारे पे कीचड़ है, तो काफ़ी करीब जाके कास्टिंग करना पड़ रहा है दोस्तों। इसलिए वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर देना दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे तो सब्सक्राइब कर देना। काफ़ी मेहनत करना पड़ता है दोस्तों एक वीडियो के लिए। लगाना अच्छा होगा। ये देखो गाइस, ये पहला नग लगा है सुबह से, काफ़ी शानदार है। ये दुश्मन फ्रॉक पे लगा है, एकदम बेहतरीन नग है। काफ़ी देर बाद लगा है दोस्तों, सुबह से खेल रहे थे, कोई बाइट नहीं हुई थी, अभी पहली बाइट है ये। जाने की तैयारी में थे दोस्तों, हमने कैमरा वगैरह बंद कर दिए थे, लेकिन ये लास्ट इसमें लग गया, इसलिए बता रहा हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना, और एक अच्छा सा कमेंट कर दो दोस्तों।